lecture we will discuss about some terms related to electrolyte or electrolytic solution like conductance, conductivity, coulomb conductivity and molar conductivity and relationship between them. So first we know about the conductor. You know, on the behalf of electrical nature of substance, we divide substance into three types: conductor, insulator and semiconductor. So what is the meaning of conductor? Where is the term? Conductor are those substances which allow the electricity to pass through them. Those substances which allow the electricity to pass through them is known as conductor. Conductor is of two types. Substance which allow electricity to pass through them is known as conductor. Conductor is of two types, solid and liquid. Solid, the example of solid conductor is metals and graphite, and the reason of they allow the electricity to pass through them is known as is electrons. Solid allow electricity to pass through them with the help of free electrons. So these solid or metals in which electricity is passed through with the help of electron is known as electronic conductor. Solids के अंदर जो electricity pass होती है उसका reason क्या होते हैं? Free electrons. तो free electron होने की वजह से ही ये electricity को pass करवाते हैं अपने अंदर से, इसलिए इनको क्या बोलते हैं? Electronic conductor. Finally liquid. All liquid are known conductor. Liquids molten form or aqueous solution. Few substances are ionized in their molten form or in their aqueous solution. Those substances which are ionized either in their molten form or in their aqueous solution are known as electrolyte. And electricity, they allow the electricity to pass through them with the help of free ions. So the ions is responsible for electricity. So this type of conductor is known as electrolytic conductor. जो सब्सटेंस पिघलाने पर और अपने aqueous solution में ionize हो जाते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? Electrolyte. और इस संबंध में इनके पास क्या होते हैं? Free ions. तो जिस सब्सटेंस के पास free ions होंगे वो ही क्या करेंगे? अपनी molten या aqueous solution के अंदर electricity को conduct करेंगे, और ऐसे कंडक्टर को हम क्या बोल देंगे? इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर. तो हमारे इस सिलेबस के अंदर हम सॉल्यूशन की स्टडी कर रहे हैं, इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर की हम स्टडी करेंगे. हम इलेक्ट्रॉनिक कंडक्टर की नहीं, इलेक्ट्रोलाइटिक कंडक्टर की स्टडी करेंगे. तो जो इलेक्ट्रोलाइट होते हैं वो फ्री आयंस उनके अंदर होने की वजह से इलेक्ट्रिसिटी को क्या करते हैं? कंडक्ट करते हैं. जैसे कि अब हमारे पास सोडियम क्लोराइड है, सॉलिड सोडियम क्लोराइड. यू नो सोडियम क्लोराइड इज आयनिक कंपाउंड विच कंटेन्स सोडियम आयन एंड क्लोराइड. बट सॉलिड इन सॉलिड सोडियम क्लोराइड आयंस आर नॉट फ्री टू मूव. दे आर अट्रैक्ट टू ईच अदर थ्रू ए स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन. बट व्हेन वी मेल्ट द सोडियम क्लोराइड देन आयंस बिकम फ्री. और व्हेन वी मेक एक्वस सोल्यूशन बाय डिजोल्विंग सोडियम क्लोराइड इन वाटर then also sodium ion and chloride ion become free. So molten sodium chloride and aqueous sodium chloride is a good conductor of electricity and it is known as electrolytic conductor. Now we take some terms related to conductor. Hum padhenge sirf electrolytic conductor. Conductor is just reciprocal of resistance. If you take a cell, cell we put an electrolytic solution, molten or aqueous solution of any electrolyte. These are the plates or electrode. The A is the area of this plate and L is the distance between this electrode or plate. Then you know large is the distance between the electrode or between the plate, less is the conductance or more is the resistance. अगर प्लेट के बीच का डिस्टेंस ज्यादा होगा, इलेक्ट्रोड के बीच का डिस्टेंस ज्यादा होगा तो आयंस को ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करना पड़ेगा. तो जिसकी
वजह से क्या हो जाएगा, कंडक्टेंस कम हो जाएगा या रेजिस्टेंस जो होगा वो बढ़ जाएगा। एरिया प्लेट का जितना ज्यादा होगा उतना ही कंडक्टेंस ज्यादा होता है और रेजिस्टेंस कम होता है। कैन से दैट रेजिस्टेंस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एरिया ऑफ क्रॉस सेक्शन। सो रेजिस्टेंस इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू लेंथ एंड इनवर्सली प्रोपोर्शनल टू एरिया ऑफ प्लेट और इलेक्ट्रोड। सो वी कैन राइट आर इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू एल बाय ए। इफ वी रिप्लेस प्रोपोर्शनलिटी साइन विद द हेल्प ऑफ अ कांस्टेंट, दिस कांस्टेंट इज नोन एज रो। R is equal to rho into L by A. This rho is known as resistivity or specific resistance. Rho kya hai? Resistivity or specific resistance. By replacing, by rearrange this equation, we can write it rho is equal to R into A by L. मैंने इसको रीअरेंज किया और हमारे पास रो आ गया, तो रो आ गया हमारे पास। रो क्या है? रेजिस्टेंस और स्पेसिफिक रेजिस्टेंस, इसको रेजिस्टिविटी बोलते हैं या फिर क्या बोलेंगे, स्पेसिफिक रेजिस्टेंस। आर इंटू ए बाय एल, यूनिट्स देख लेते हैं रेजिस्टिविटी की क्या आएगी। आर की यूनिट क्या होती है? ओम। आर की यूनिट है ओम, इसको ये सिंबल है, रिप्रेजेंटेशन है ओम की। ए हमारे पास एरिया है, यूनिट क्या हो जाएगी, सेंटीमीटर स्क्वेयर या मीटर स्क्वेयर। लेंथ है, यूनिट क्या हो जाएगी, मीटर या सेंटीमीटर। तो आर की, ए और एल की यूनिट पुट करेंगे तो हमारे पास रेजिस्टिविटी की जो यूनिट आएगी वो क्या आएगी, ओम सेंटीमीटर या ओम मीटर, ओम सेंटीमीटर और ओम मीटर। रेसिप्रोकल ऑफ रेजिस्टिविटी, रेसिप्रोकल ऑफ रेजिस्टिविटी इज नोन एज कंडक्टिविटी एंड कंडक्टिविटी इज रिप्रेजेंट बाय कप्पा। सिंपल के भी लिख सकते हो आप, यही लिखा है मैंने। तो रेजिस्टिविटी का जो रेसिप्रोकल होता है वो होता है कप्पा। क्या बोलेंगे हम इसको, इसको बोलेंगे हम कंडक्टिविटी और स्पेसिफिक कंडक्टेंस। कंडक्टिविटी और स्पेसिफिक कंडक्टेंस, नॉट ओनली कंडक्टेंस, उस स्पेशल कंडीशन में कंडक्टेंस बन जाएगा, इसीलिए तो बोला है स्पेसिफिक कंडक्टेंस। तो रेसिप्रोकल ऑफ रेजिस्टिविटी इज नोन एज कंडक्टिविटी, कनेक्टिविटी इज रिप्रेजेंट बाय कप्पा। ओके, रेसिप्रोकल ऑफ रेजिस्टेंस इज नोन एज कंडक्टेंस, रेसिप्रोकल ऑफ रेजिस्टेंस इज नोन एज कंडक्टेंस। सो इफ यूनिट ऑफ रेजिस्टिविटी इज ओम इन ओम सेंटीमीटर या ओम मीटर, देन द यूनिट ऑफ कप्पा और कंडक्टिविटी क्या हो जाएगी, कंडक्टिविटी जो होगा रेजिस्टिविटी की रेसिप्रोकल है तो इसकी यूनिट भी रेसिप्रोकल होगी। रेजिस्टिविटी की यूनिट क्या है, ओम मीटर या ओम सेंटीमीटर, तो कंडक्टिविटी की यूनिट क्या हो जाएगी, ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स। रेजिस्टेंस की यूनिट है ओम, तो कंडक्टेंस की यूनिट क्या हो जाएगी, ओम इनवर्स, यानी कि सिंबल क्या है, ओम इनवर्स साइमन भी बोल देते हैं हम इसको। रीअरेंज कर लेते हैं इस इक्वेशन को, बाय रीअरेंजिंग दिस इक्वेशन हम इसको इनवर्स कर लेते हैं पूरी इक्वेशन को, तो ये हमारे पास क्या जाएगा, वन अपॉन रो अपॉन आर, ये हो जाएगा अल अपॉन ए। इसको हमने इन्वर्स किया तो इन्वर्स करने के बाद हमारे पास इक्वेशन आ गई, वन अपॉन रो इज इक्वल टू वन अपॉन आर इंटू अल अपॉन ए। वन अपॉन रो को हम क्या पुट कर सकते हैं, कप्पा, वन अपॉन आर को हम क्या पुट कर सकते हैं, कंडक्टेंस और अल अपॉन ए। सो कंडक्टिविटी और स्पेसिफिक कंडक्टेंस इज इक्वल टू कंडक्टेंस इंटू एल बाय ए। अल बाय ए क्या है, अल क्या है, प्लेट के बीच का डिस्टेंस और ए प्लेट का एरिया। तो जब हम प्लेट की डिजाइनिंग करते हैं तो ये चीज तो कॉन्स्टेंट होती है ना, फिक्स होती है ना, यानी कि प्लेट के बीच का जो डिस्टेंस होता है अल और प्लेट का जो एरिया होता है वो फिक्स होता है, यानी कि कॉन्स्टेंट रहती है। इसलिए अल बाय ए के रेशियो का क्या बोलते हैं, सेल कॉन्स्टेंट। और इसको हम कुछ जो हमारे पास जो प्रदीप की जो बुक है उसमें रिप्रेजेंट कर रखा है जी स्टार से। तो हम जो कनेक्टिविटी है उसको ये लिख सकते हैं, जो कनेक्टिविटी है वो हमारे पास क्या आ गई, जी इंटू जी स्टार, जी इंटू जी स्टार कंडक्टेंस इंटू सेल कॉन्स्टेंट। या जनरली हमें कंडक्टेंस नहीं दिया जाता सॉल्यूशन का, हमें रेजिस्टेंस दिया जाता है, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, कंडक्टिविटी इज इक्वल टू जी को मैं क्या लिख सकती हूँ, वन अपॉन आर
एल अपॉन ए, या हम इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, ये क्या है, सेल कॉन्स्टेंट जी स्टार अपॉन आर। रेजिस्टेंस हमें दे दिया जाएगा, सेल कॉन्स्टेंट हमें दे दिया जाएगा, हम क्या निकाल सकते हैं सॉल्यूशन की, कंडक्टिविटी, कंडक्टिविटी या स्पेसिफिक कंडक्टेंस। रेजिस्टेंस दिया जाएगा, एक्सपेरिमेंट ये हमें फाइंड आउट नहीं करना, रेजिस्टेंस कैसे फाइंड आउट करते हैं, चाहे सॉलिड कंडक्टर हो किसी भी कंडक्टर का जो रेजिस्टेंस है वो हम या इलेक्ट्रोलाइट का सॉल्यूशन का वुडस्टोन ब्रिज प्रिंसिपल के हाल से फाइंड आउट करते हैं, तो वो हमारे सिलेबस में नहीं है। हमें जब भी कंडक्टिविटी इक्विवेलेंट या मोलर कंडक्टिविटी के लिए क्वेश्चन दिए जाएंगे रेजिस्टेंस हमेशा गिवन होगा। आपको ये फॉर्मूला याद रखना है क्योंकि हमारे सिलेबस हमें जो मेन जो टर्म पढ़नी है वो है मोलर कंडक्टिविटी और इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी, बट मोलर कंडक्टिविटी और इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी को निकालने के लिए हमें जरूरत पड़ेगी कंडक्टिविटी की। तो सॉल्यूशन की जो कंडक्टिविटी है वो कैसे निकालेंगे, हमें सेल कॉन्स्टेंट दे दिया जाएगा, यानी कि प्लेट का एरिया दे दिया जाएगा, डिस्टेंस दे दिया जाएगा और साथ में दे दिया जाएगा सॉल्यूशन का रेजिस्टेंस। तो ये वैल्यू पुट करके हम क्या निकाल लेंगे, कंडक्टिविटी यानी कि स्पेसिफिक कंडक्टेंस निकाल लेंगे। अब लेंगे हम बाद में क्या कंडक्टिविटी इक्विवेलेंट और मोलर कंडक्टिविटी में क्या क्या रिलेशनशिप है और ये क्या होती है। अच्छा, कंडक्टिविटी को हम डिफाइन कर लेते हैं, यही से आप कंडक्टिविटी को डिफाइन कर सकते हो। कंडक्टिविटी को डिफाइन करोगे, कंडक्टिविटी को मैं वापस क्या लिख सकती हूँ, कंडक्टेंस इंटू एल अपॉन ए लिख सकते हैं हम, यस, कंडक्टेंस इंटू एल अपॉन ए, ये हमारे पास क्या हो जाएगा, कंडक्टिविटी। कंडक्टिविटी कंडक्टाइज हो जाएगा कब, जब हम लेंथ कितनी ले लें 1 सेंटीमीटर और एरिया कितना ले लें 1 सेंटीमीटर स्क्वायर, यानी कि टोटल वॉल्यूम क्या हो जाएगा, इफ एल इज इक्वल टू 1 सेंटीमीटर और 1 मीटर भी कह सकते हो तुम, और ए इज इक्वल टू 1 सेंटीमीटर स्क्वायर और 1 मीटर स्क्वायर, सो वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन कितना हो जाएगा, 1 सेंटीमीटर क्यूब और 1 मीटर क्यूब। यूनिट वॉल्यूम का मतलब चाहे वो हम 1 सेंटीमीटर क्यूब ले या 1 मीटर क्यूब ले, यूनिट वॉल्यूम सॉल्यूशन का जो कंडक्टेंस होगा वही क्या कहलाएगा, कंडक्टिविटी। कंडक्टिविटी इज द कंडक्टेंस ऑफ यूनिट वॉल्यूम सॉल्यूशन। यूनिट वॉल्यूम You can say that conductivity is the conductance of 1 ml solution, 1 cm cube solution or 1 m cube solution. So it is specific in nature. This conductance is specific. It is defined only for a unit volume. So conductivity is also known as specific conductance. Conductance to kya hai? किसी भी कोई भी एमएल सॉल्यूशन है उसमें कितना भी इलेक्ट्रोलाइट पड़ा है उसका ओवरऑल इलेक्ट्रिसिटी को जो कंडक्ट करेगा वो तो है कंडक्टेंस, स्पेसिफिक नहीं है। बट एक यूनिट वॉल्यूम सॉल्यूशन का जो कंडक्टेंस है वो क्या होगा, कंडक्टिविटी। नाउ वी टेक इक्विवेलेंट एंड मोलर कंडक्टिविटी एंड हाउ कैन बी कैलकुलेट इक्विवेलेंट एंड मोलर कंडक्टिविटी, व्हाट इज द रिलेशनशिप बिटवीन इक्विवेलेंट एंड मोलर कंडक्टिविटी विद द कंडक्टिविटी। Solution which contain one more electrolyte. किसी भी VML solution में
कोई भी वॉल्यूम है सॉल्यूशन का, वॉल्यूम यहाँ पर स्पेसिफिक नहीं है, स्पेसिफिक क्या है इलेक्ट्रोलाइट के अमाउंट। अगर किसी भी VML सॉल्यूशन में एक मोल इलेक्ट्रोलाइट पड़ा है तो उस सॉल्यूशन का जो कंडक्टेंस होता है वो होता है मोलर कंडक्टिविटी। मोलर कंडक्टिविटी इज द कंडक्टेंस ऑफ एनी VML ऑफ सॉल्यूशन विच कंटेन वन मोल इलेक्ट्रोलाइट। अगर वन मोल इलेक्ट्रोलाइट प्रेजेंट है सॉल्यूशन के अंदर, उस सॉल्यूशन का वॉल्यूम कुछ भी है, तो वो जो कंडक्टेंस कंडक्ट करेगा वो सॉल्यूशन को क्या कहलाएगा, मोलर कंडक्टिविटी। इट इज द कंडक्टेंस ऑफ एनी VML ऑफ सॉल्यूशन विच कंटेन वन मोल इलेक्ट्रोलाइट। जबकि हम कंडक्टिविटी में किसको स्पेसिफिक करते हैं, वॉल्यूम को, यूनिट वॉल्यूम लेते हैं, और मोलर कंडक्टिविटी में स्पेसिफाई किसको करते हैं, अमाउंट को। वन मोल इलेक्ट्रोलाइट किसी भी VML सॉल्यूशन में प्रेजेंट है तो उस सॉल्यूशन का जो कंडक्टेंस होगा वो क्या कहलाएगा, मोलर कंडक्टिविटी। इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी, इट इज द कंडक्टेंस ऑफ एनी VML ऑफ सॉल्यूशन विच कंटेन वन इक्विवेलेंट इलेक्ट्रोलाइट। इफ सॉल्यूशन कंटेन वन इक्विवेलेंट इलेक्ट्रोलाइट द सॉल्यूशन द वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इज एनी VML देन द कंडक्टेंस ऑफ सॉल्यूशन इज नोन एज इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी। अगर एक इलेक्ट्रोलाइट, एक इक्विवेलेंट इलेक्ट्रोलाइट है किसी भी VML सॉल्यूशन में तो उस सॉल्यूशन का जो कंडक्टेंस है वो इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी कहलाएगा। और अगर एक मोल अमाउंट पड़ी हुई है इलेक्ट्रोलाइट की किसी भी VML सॉल्यूशन में तो उस सॉल्यूशन का जो कंडक्टेंस है वो क्या कहलाएगा, मोलर कंडक्टिविटी। नाउ वी टेक द रिलेशनशिप बिटवीन कंडक्टिविटी, मोलर कंडक्टिविटी एंड इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी। पहले हम रिलेशनशिप ड्राइव कर लेते हैं यहाँ पर कंडक्टिविटी और मोलर कंडक्टिविटी के बीच में। जो रिलेशनशिप कंडक्टिविटी और मोलर कंडक्टिविटी के बीच में आएगी सेम वही रिलेशनशिप कंडक्टिविटी और इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी के बीच में आएगी। सो टू अंडरस्टैंड द रिलेशनशिप बिटवीन कंडक्टिविटी एंड मोलर कंडक्टिविटी लेट मी टेक वन एग्जांपल। रिलेशन बिटवीन कंडक्टिविटी एंड मोलर कंडक्टिविटी और इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी। फर्स्ट केस लो, सपोज क्यों करो हमने क्या किया, कोई भी 1 ml सॉल्यूशन लिया, हमने 1 ml सॉल्यूशन लिया और उसमें 1 mole इलेक्ट्रोलाइट पुट किया। 1 ml सॉल्यूशन है और 1 mole इलेक्ट्रोलाइट उसके अंदर पड़ा हुआ है तो उस सॉल्यूशन का जो कंडक्टेंस है, क्या मैं उस सॉल्यूशन के उस सॉल्यूशन का जो कंडक्टेंस है वो किस किस पे इक्वल होगा, क्या उस सॉल्यूशन का कंडक्टेंस हम कंडक्टिविटी बोल सकते हैं, स्पेसिफिक है। सॉल्यूशन है हमारे पास 1 ml और 1 mole इलेक्ट्रोलाइट है इसके अंदर तो इस सॉल्यूशन का जो कंडक्टेंस है क्या हम उसको कंडक्टिविटी बोल सकते हैं, बोल सकते हैं ना, क्योंकि वॉल्यूम कितना है, यूनिट, यूनिट वॉल्यूम अगर हुआ सॉल्यूशन का तो उसका जो कंडक्टेंस है वही क्या कहलाएगा, कंडक्टिविटी, स्पेसिफिक कंडक्टेंस। तो इस सॉल्यूशन के कंडक्टेंस को हम क्या बोल सकते हैं, कंडक्टिविटी। क्या इस सॉल्यूशन के कंडक्टेंस को हम मोलर कंडक्टिविटी भी बोल सकते हैं, मोलर कंडक्टिविटी भी तो है इस सॉल्यूशन का कंडक्टेंस, क्यों, क्योंकि 1 mole इलेक्ट्रोलाइट पड़ा है। किसी भी VML सॉल्यूशन में अगर 1 mole इलेक्ट्रोलाइट है तो उस सॉल्यूशन का कंडक्टेंस क्या कहलाएगा, मोलर कंडक्टिविटी। इस केस में कंडक्टेंस इज इक्वल टू कंडक्टिविटी एंड कंडक्टेंस आल्सो इक्वल टू मोलर कंडक्टिविटी। सो इन फर्स्ट केस वी कैन से दैट कंडक्टिविटी एंड मोलर कंडक्टिविटी ऑफ दिस सॉल्यूशन आर सेम, अंडरस्टैंड। अब हमने क्या किया सेकंड में, सपोज करो हमने 4 ml बना दिया, पहले हमने सॉल्यूशन ले रखा था 1 ml, अब हमने क्या बना दिया 4 ml, 4 times इंक्रीज कर दिया ना सॉल्यूशन का वॉल्यूम, हमने 4 times इंक्रीज कर दिया, पहले 1 ml था अब होगा 4 ml। तो अब लेकिन अभी भी हमने क्या किया है, इफ वी मेक दिस सॉल्यूशन इज 4 ml बाय एडिंग वाटर, सिर्फ वाटर एड किया है, इलेक्ट्रोलाइट उतना ही है पहले वाले केस में 1 mole ही है। अब की बार सेकंड केस में सॉल्यूशन का वॉल्यूम हो गया 4 times बट अमाउंट ऑफ इलेक्ट्रोलाइट रिमेन सेम 1 mole। तो इस सॉल्यूशन का जो कंडक्टेंस है, क्या इस सॉल्यूशन के कंडक्टर्स को अब हम कंडक्टिविटी कह सकते हैं, कंडक्टिविटी नहीं कह सकते क्योंकि यूनिट वॉल्यूम 1 ml सॉल्यूशन का कंडक्टर्स कंडक्टिविटी कहलाएगा। तो सॉल्यूशन का वॉल्यूम 4 times इंक्रीज हो गया तो कंडक्टिविटी भी क्या हो गई, 1 ml का 1 ml 1 ml 4 ml सॉल्यूशन का जो कंडक्टेंस है वो 4 कंडक्टिविटी के इक्वल आ गया, मीन कंडक्टिविटी भी 4 times इंक्रीज हो गई, जितने टाइम वॉल्यूम इंक्रीज होगा उतने ही टाइम कंडक्टिविटी भी क्या हो जाएगी, इंक्रीज।
अब इसके तुम चार हिस्से बनाओगे, 4 ml सॉल्यूशन है ये, 1 ml निकालोगे उसका कंडक्टेंस कंडक्टिविटी है, फिर 1 ml निकालोगे उसका कंडक्टेंस कंडक्टिविटी है, फिर 1 ml, तो टोटल जो कंडक्टेंस आएगा वो 4 × कंडक्टिविटी आ जाएगा ना, मतलब इस सॉल्यूशन की कंडक्टिविटी 4 times इंक्रीज हो गई, ठीक है। तो इस केस में कंडक्टिविटी को हम क्या लिख सकते हैं, 4 × कंडक्टेंस इज इक्वल टू 4 × कंडक्टिविटी, 1 ml का कंडक्टिविटी है तो 4 ml का 4 कंडक्टिविटी हो जाएगा, सो कंडक्टेंस इज इक्वल टू 4 × कंडक्टिविटी 4 kappa। बट अब की बार भी इस सॉल्यूशन का कंडक्टेंस मोल कंडक्टिविटी के तो इक्वल ही है, किसी भी VML सॉल्यूशन में 1 mol इलेक्ट्रोलाइट, अभी भी इलेक्ट्रोलाइट 1 mol ही है, कोई भी VML हो चाहे 1 ml हो चाहे 4 ml हो, अगर 1 mol इलेक्ट्रोलाइट अमाउंट है तो उस सॉल्यूशन का कंडक्टेंस क्या कहलाएगा, मोलर कंडक्टिविटी। इन दोनों को हम इक्वल कर सकते हैं, सो मोलर कंडक्टिविटी इज इक्वल टू 4 × कंडक्टिविटी, जितने टाइम्स तुम वॉल्यूम को इंक्रीज करोगे उतने ही टाइम क्या हो जाएगा, ये रिलेशनशिप आ जाएगी, यानी कि ये 4 क्या है, वॉल्यूम। तो हम ये रिलेशनशिप लगा सकते हैं, मोलर कंडक्टिविटी इज इक्वल टू कंडक्टिविटी इंटू वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, अगर यहाँ पर 5 होता तो ये 5 हो जाता, 10 होता तो ये 10 हो जाता, जितने टाइम हम सॉल्यूशन को इंक्रीज वॉल्यूम इंक्रीज करेंगे तो रिलेशनशिप हमारे पास क्या आएगी, मोलर कंडक्टिविटी इज इक्वल टू कंडक्टिविटी इंटू वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, बट यहाँ पर वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन किस में होना चाहिए, ml में, ये बात आपको याद रखनी है। दिस इज द रिलेशनशिप बिटवीन मोलर कंडक्टिविटी एंड कंडक्टिविटी, मोलर कंडक्टिविटी इज इक्वल टू कंडक्टिविटी इंटू वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन ml, सेम यही रिलेशनशिप इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी और कंडक्टिविटी के बीच में आएगी, इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी इज इक्वल टू कंडक्टिविटी इंटू वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन ml। जनरली हमें क्या दिया जाता है, ये रिलेशनशिप आपको याद रखनी है, इसी रिलेशनशिप को हम कंसंट्रेशन के टर्म में भी निकालेंगे, जनरली हमें सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन दे दी जाती है, जैसे नॉर्मलिटी मोलिटी दे दी जाती है और साथ में हमें रेजिस्टेंस दे दिया जाता है, एल और ए की वैल्यू दे दी जाती है, रेजिस्टेंस और एल और ए की वैल्यू से हम क्या निकाल लेते हैं, कंडक्टिविटी, मोलिटी दे दी जाएगी, नॉर्मलिटी दे दी जाएगी, कंसंट्रेशन दे दी जाएगी, उसके हिसाब से हमसे पूछ लेंगे ये मोलर कंडक्टिविटी। तो अभी ये रिलेशनशिप तो कहां किस किसके बीच में है, मोलर कंडक्टिविटी कंडक्टिविटी और वॉल्यूम के टर्म में है, नेक्स्ट इसी से हम रिलेशनशिप ड्राइव करेंगे कंसंट्रेशन के टर्म में, ठीक है। अभी देखते रिलेशनशिप, ये रिलेशनशिप ऑलरेडी ड्राइव कर चुके हैं, अब हम इसको कंसंट्रेशन के टर्म में ड्राइव कर लेते हैं, ठीक है। तो एक बात आपको याद रखनी है, जो मोलर कंडक्टिविटी है उसमें इलेक्ट्रोलाइट की अमाउंट क्या होगी, 1 mol, 1 mol इलेक्ट्रोलाइट किसी भी VML सॉल्यूशन में प्रेजेंट है तो उस सॉल्यूशन का जो कंडक्टेंस है वो क्या कहलाएगा, मोलर कंडक्टिविटी। किसी यूनिट वॉल्यूम सॉल्यूशन का जो कंडक्टेंस है वो क्या कहलाएगा, कंडक्टिविटी यानी स्पेसिफिक कंडक्टेंस VML, ये हम ड्राइव कर चुके हैं। अब मोलरिटी हम कैसे लिखते हैं, मोलरिटी हम लिखते हैं मोल सॉल्यूट अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर, सबको पता है बात, इसी को हम कन्वर्ट कर सकते हैं मोल सॉल्यूट अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन, अगर ml में करूं तो डिवाइड बाय 1000 कर दूं, ठीक है। हमारे पास सॉल्यूशन ml में है और उसको लीटर में कन्वर्ट करना है हमें, तो ml में दिया हुआ लीटर में कन्वर्ट करना है तो क्या हो जाएगा, डिवाइड बाय 1000, तो ये हमारे पास क्या आएगा, मोल इंटू 1000 अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन ml इज इक्वल टू मोलरिटी, ये बात सबको समझ में आ गई। अब हम बात कर रहे हैं मोलर कंडक्टिविटी की, तो मोलर कंडक्टिविटी की बात कब करेंगे, जब मोल कितने होंगे सॉल्यूट के, 1, तो हम यहाँ पर अगर अन की वैल्यू क्या ले लें, अन अगर हम 1 mol ले लें तो हम ये लिख सकते हैं कि मोलरिटी जो होगी वो हमारे पास क्या आ जाएगी, 1000 अपॉन वॉल्यूम इन ml, एक मोलर कंडक्टिविटी निकाल रहे हैं हम सॉल्यूशन की, मोलर कंडक्टिविटी हम कब बोलेंगे, जब मोल कितने हो, 1 mol, तो 1 mol मैंने यहाँ पर पुट किया तो हमारे पास मोलरिटी इक्वल टू 1000 अपॉन वॉल्यूम इन सॉल्यूशन इन ml आ गया, तो VML VML वी कैन राइट इज इक्वल टू मोलरिटी इन 2000 VML मोलरिटी इन 2000। नाउ वी पुट द वैल्यू ऑफ VML इन दिस इक्वेशन, VML की वैल्यू मोलरिटी इन 2000 इस इक्वेशन में पुट कर देते हैं, सो लैम्डा इज इक्वल टू
कप्पा एडप्टिविटी इंटू 1000 अपॉन सॉरी ये हमारे पास क्या आ गया बीएमएल, जो बीएमएल है वो हमारे पास आ गया 1000 अपॉन मोलरिटी नॉट मल्टीप्लायर। बीएमएल क्या आ गया हमारे पास 1000 अपॉन मोलरिटी। नाउ वी पुट द वैल्यू ऑफ बीएमएल इन दिस इक्वेशन, वी ऑब्टेन लैम्डा एम इज इक्वल टू कप्पा इनटू 1000 अपॉन मोलरिटी। आपको मोलरिटी दे दी जाएगी, कंसंट्रेशन मोलरिटी दे दी जाएगी, रेजिस्टेंस और सेल कांस्टेंट से आप कंडक्टिविटी निकाल लोगे, तो मोलर कंडक्टिविटी निकालने के लिए दे जाएंगे। बहुत ही आसान आसान से न्यूमेरिकल है, आपकी बुक में भी है, मैं आपको सेंड कर दूंगी पीडीएफ। ठीक है, तो ये रिलेशनशिप है किस किस के बीच में, ये रिलेशनशिप तो वॉल्यूम के टर्म में है और ये रिलेशनशिप जो है वो है कंसंट्रेशन के टर्म में, किस किस के बीच में, कंडक्टिविटी और मोलर कंडक्टिविटी। हमारे सिलेबस में मोलर कंडक्टिविटी की स्टडी है, हम आगे भी काफी डिटेल से मोलर कंडक्टिविटी की स्टडी करेंगे, बट मोलर कंडक्टिविटी को हम एक्सपेरिमेंटली कैसे फाइंड आउट करेंगे, विच टॉलरेंस प्रिंसिपल के हिसाब से रेजिस्टेंस फाइंड आउट करते हैं। रेजिस्टेंस आ गया, सेल कॉन्स्टेंट है तो क्या निकाल लेंगे, कप्पा, कप्पा क्या होगा 1 अपॉन आर इंटू एल अपॉन ए, ये सब गिवन होगी तो क्या जाएगी कंडक्टिविटी, कंसेंट्रेशन भी दे दी जाएगी तो क्या निकाल सकते हो मोलर कंडक्टिविटी। कंसेंट्रेशन अगर चेंज होगी, सॉल्यूशन की कंसेंट्रेशन चेंज होगी तो क्या होता चेंज होता जाएगा साथ में, मोलर कंडक्टिविटी की वैल्यू भी साथ में क्या होती जाएगी चेंज होती जाएगी। तो हम कंसेंट्रेशन वर्सेस मोलर कंडक्टिविटी का एक ग्राफ भी लेंगे, आगे स्टडी करेंगे उसको मोलर चला के अंदर। रिलेशनशिप जो रिलेशनशिप मोलर कंडक्टिविटी और कंडक्टिविटी के बीच में है, सेम वही रिलेशनशिप हमारे पास किसके बीच में भी आ जाएगी, इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी और कंडक्टिविटी के बीच में आ जाएगी। पहले यूनिट निकाल लेते हैं, यहीं से हम मोलर कंडक्टिविटी की यूनिट निकाल लेते हैं। कंडक्टिविटी की यूनिट हमारे पास क्या होगी, ओम इनवर्स, सेंटीमीटर इनवर्स, यूनिट ऑफ कंडक्टिविटी। मोलरिटी की यूनिट क्या होगी, मोल पर लीटर होते हैं, यूनिट होती है मोल पर लीटर, लेकिन यहां पर हम सेंटीमीटर ले चुके हैं तो मोल पर सेंटीमीटर क्यूब बोलेंगे। मोलरिटी की यूनिट क्योंकि यहां पर यूनिट सेंटीमीटर ले चुके हैं तो यहां पर भी हम लेंगे सेंटीमीटर क्यूब, मोल पर सेंटीमीटर क्यूब। यूनिट पुट कर दो, इनकी यूनिट पुट कर दोगे तो हमारे पास मोलर कंडक्टिविटी की यूनिट क्या आ जाएगी, ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स अपॉन मोल पर सेंटीमीटर क्यूब। 1 सेंटीमीटर से 1 सेंटीमीटर कैंसिल आउट हो जाएगा, हमारे पास क्या बच जाएगा, ओम इनवर्स सेंटीमीटर स्क्वायर मोल इनवर्स। कई बार बुक्स के अंदर क्या होता है, कंफ्यूजन होता है, हमें पता नहीं चलता कि हमें ये कंडक्टेंस दे रखा है या कंडक्टिविटी दे रखा है या मोलर कंडक्टिविटी दे रखा है, बट यूनिट से पहचान सकते हैं। यूनिट तो सबकी अलग अलग है ना, अगर यूनिट में मोल इनवर्स आ रहा है इट मीन वो मोलर कंडक्टिविटी दी हुई है। अकेला ओम इनवर्स दे रखा है इसका मतलब वो कंडक्टेंस दे रखा है, ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स दे रखा है इसका मतलब वो क्या दे रखी है कंडक्टिविटी दे रखी है। सेम यही रिलेशनशिप अब हम ड्राइव करेंगे इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी और कंडक्टिविटी के बीच में। और कंडक्टिविटी के बीच में जो रिलेशनशिप है तो हम ले लेते हैं नॉर्मेलिटी। नॉर्मेलिटी क्या होती है, नंबर ऑफ इक्विवेलेंट ऑफ सॉल्यूट परसेंट इन पर लीटर ऑफ सॉल्यूशन। नॉर्मेलिटी नंबर ऑफ इक्विवेलेंट ऑफ सॉल्यूट परसेंट इन पर लीटर ऑफ सॉल्यूशन इज नॉर्मेलिटी। कैपिटल ई से मैंने किसको रिप्रेजेंट किया है, नंबर ऑफ इक्विवेलेंट ऑफ सॉल्यूट। यू कैन राइट ई इज इक्वल टू ई इंटू 1000 अपॉन वॉल्यूम इन एमएल। मैंने यहां पर अगर एमएल में दिया उसको लीटर में कन्वर्ट करेंगे तो डिवाइड बाय 1000 और हमारे पास रीअरेंज करके इक्वेशन आ गई है। अब अगर हम इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी डिफाइन कर रहे हैं, सॉल्यूशन की कंडक्टिविटी इक्विवेलेंट, तो इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी कब बोलते हैं, जब हमारे पास इलेक्ट्रोलाइट कितना हो 1 इक्विवेलेंट। अगर ई हमारे पास कितना है 1 इक्विवेलेंट, अगर 1 इक्विवेलेंट इलेक्ट्रोलाइट सॉल्यूशन में पड़ा है तो सॉल्यूशन का जो कंडक्टेंस है वो क्या कहलाएगा इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी। तो ई की वैल्यू 1 पुट कर देंगे तो हमारे पास एन इज इक्वल टू क्या आ जाएगा 1000 अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन एमएल। सो वी एमएल इज इक्वल टू क्या आ जाएगा हमारे पास
थाउजेंड अपॉन नॉर्मेलिटी. अभी पुट द वैल्यू ऑफ बी एम एल इन दिस इक्वेशन बी ऑब्टेन इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी इज इक्वल टू कंडक्टिविटी कप्पा इनटू थाउजेंड अपॉन नॉर्मेलिटी. बिल्कुल सेम वही रिलेशनशिप आ गई. यूनिट ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स इसकी क्या होती है इक्विवेलेंट पर लीटर. तो यहां पर हमारे पास कप्पा की यूनिट क्या है ओम इनवर्स सेंटीमीटर इनवर्स और नॉर्मेलिटी की यूनिट है हमारे पास इक्विवेलेंट पर लीटर. लीटर नहीं लेंगे यहाँ पर इक्विवेलेंट पर सेंटीमीटर क्यूब लेंगे. तो इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी की यूनिट क्या आ जाएगी हमारे पास ओम इनवर्स सेंटीमीटर स्क्वायर इक्विवेलेंट इनवर्स. सेम रिलेशनशिप है. अब हम इन दोनों के बीच में भी रिलेशनशिप ले सकते हैं इक्विवेलेंट और मोलर कंडक्टिविटी के बीच में रिलेशनशिप. मोलर कंडक्टिविटी को हमने लिखा था कप्पा इंटू थाउजेंड अपॉन मोलरिटी. इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी को हम लिखेंगे कप्पा इंटू थाउजेंड अपॉन नॉर्मेलिटी. रिलेशनशिप के लिए दोनों को डिवाइड कर देते हैं. दोनों को डिवाइड कर देंगे सेम सॉल्यूशन किए तो हमारे पास क्या आ जाएगा लैम्डा एम अपॉन लैम्डा ई इज इक्वल टू नॉर्मेलिटी अपॉन मोलरिटी एंड रेशियो ऑफ नॉर्मेलिटी एंड मोलरिटी इज नोन एज बैलेंसिंग फैक्टर. इसी को हम क्या लिख सकते हैं बैलेंसिंग फैक्टर. सो वी कैन राइट लैम्डा ई इज इक्वल टू लैम्डा एम अपॉन बैलेंसिंग फैक्टर. ये रिलेशनशिप ये हमारे आगे काम आए इक्विवेलेंट सेम सॉल्यूशन की इक्विवेलेंट कंडक्टिविटी इज इक्वल टू क्या हो जाएगी मोलर कंडक्टिविटी अपॉन बैलेंसिंग फैक्टर. तो आज के लेक्चर में हम इतना ही करेंगे. नेक्स्ट हम आगे चलेंगे मोलर कंडक्टिविटी कोनराड लॉ वगैरह के.